हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल इन्फोफिक्स कंप्यूटर। आज मैं आप लोगों के लेके आ रही हूँ बहुत ही बेहतरीन डेस्कटॉप का ऑफर, जो कि सेकेंड हैंड नहीं होने वाला, एकदम नया है। और इसका स्टार्टिंग प्राइस तो ना ही 20,000 है और ना ही 10,000 है। इसका स्टार्टिंग प्राइस सिर्फ है 6,999 से। इसमें आपको मिल जा रहा है 4 GB तक रैम, जो आप अपग्रेड कर सकते हैं 16 GB तक। और इसमें आपको मिलेगा 128 GB तक SSD, जो आप अपने अनुसार अपग्रेड कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं इस प्रोडक्ट के वारंटी के बारे में। तो इस प्रोडक्ट की वारंटी के बारे में अगर हम बात करें तो इस प्रोडक्ट में हम दे रहे हैं 1 साल से लेकर 5 साल तक वारंटी, वो भी ऑल ओवर इंडिया में। हम 90% प्रोडक्ट को 1 साल तक रिप्लेसमेंट भी देते हैं। अगर आप सोच रहे कि इतने कम प्राइस में हम इतने फीचर्स कैसे दे रहे, तो हम आपको बताएं 100% जेन्युइन प्रोडक्ट हम होलसेल रेट में सेल करते हैं। तो चलिए हम इसको असेंबल करके देखते हैं और देखते हैं बहुत सारा सॉफ्टवेयर डाल के कि कौन कौन से सॉफ्टवेयर इनमें चलते हैं। आपने अभी तक देखा हमारा असेंबलिंग वीडियो, जिसमें हमारे स्पीकर को बहुत ही अच्छे तरीके से असेंबल किया गया है। इंडिया के किसी भी स्टेट से अगर आप हो तो हमारे डेस्कटॉप बहुत ही आसान तरीके से आपके पास कैश ऑन डिलीवरी में पहुंच जाएंगे। और तो आपके पसंद किए गए डेस्कटॉप की असेंबलिंग वीडियो विद इसके रेडी होने के बाद वाले वीडियो हम आपको भेजेंगे आपके व्हाट्सएप नंबर पे। और तो और आपको कोई भी तरह का सॉफ्टवेयर चाहिए ना, हमारे पास ऑलवेज मिलेंगे। आपके नीड अनुसार सॉफ्टवेयर हम आपको आपके सीपीयू में कॉपी करके दे सकते हैं, वो भी हमारी तरफ से बिल्कुल फ्री है। तो अगर चाहिए आपको ये वाला डेस्कटॉप, तो जल्दी से नीचे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कीजिए, हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, हमारे चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। थैंक यू और हमारे साथ बने रहिए।